हाय फ्रेंड्स, हमारे पास है ये एलपीजी लीकेज प्रोटेक्शन सिस्टम विद मोबाइल फ़ोन। यदि हमारे घर पर कोई लीकेज होता है तो हमारे मोबाइल पर कॉल आएगा। ठीक है, इसमें एक मोबाइल फिट है। सबसे पहले हम इसका डेमो देखते हैं। स्विच को ऑन कर दें। स्विच ऑन करने पर सेंसर में लगा रेड बल्ब ऑन हो जाएगा। अब हम लेंगे एक लाइटर। लाइटर में भी एलपीजी गैस भरी रहती है। जब हमें इसमें लीकेज होगा तो एलपीजी सेंसर इसको डिटेक्ट करेगा और एक अलार्म बजने लगेगा, जिससे यदि हम घर पर हैं तो उससे बचा सकेंगे। यदि हम घर से बाहर हैं तो हमारे लिए एक कॉल भी आना ज़रूरी है, जिससे हम अपने घर को बचा सकेंगे। अब इस सिस्टम को कैसे बनाना है तो देखते रहिए पूरी वीडियो को। दोस्तों, हमारे पास है एलपीजी MQ5 सेंसर। इसको ख़रीदने के लिए मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, जहाँ पर आप जाकर इसे ख़रीद सकते हैं। इसमें 4 पिन होती हैं। पहली वाली एनालॉग आउटपुट, सेकंड डिजिटल आउटपुट, थर्ड माइनस एंड फोर्थ पॉजिटिव। एनालॉग आउटपुट से हमें भी कोई काम नहीं। अब हम एक कार्डबोर्ड लेंगे और उस पर एक 4 वोल्ट की बैटरी को लगा देंगे। हमारा सेंसर 4 वोल्ट या 5 वोल्ट की बैटरी पर वर्क करने वाला है। अब हमें ज़रूरत होगी एक स्विच की, जिससे हम इस सिस्टम को ऑन या ऑफ करेंगे। मैंने सेंसर में 3 वायर को फिक्स कर दिया है। ऑरेंज वाला वायर हमारा पॉजिटिव वायर है। बीच वाला रेड वायर माइनस वायर और तीसरा येलो वायर डिजिटल आउटपुट वायर। मैंने इसे बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब हमारे पास बचा है डिजिटल आउटपुट वायर। ये ठीक तरह से काम कर रहा है। अब हम लेंगे बैटरी से पॉजिटिव वायर को। हमारे पास 2 वायर हैं, येलो वायर और रेड वायर, जिसे हम ट्रांजिस्टर के साथ कनेक्ट करेंगे। सबसे पहले हम लेंगे एक रिले। रिले को हम कार्डबोर्ड के साथ अच्छी तरह से फिक्स कर देते हैं। यह है ट्रांजिस्टर BC547। दोस्तों, यह है ट्रांजिस्टर BC547। इसमें 3 पिन होती हैं। फर्स्ट वाली कलेक्टर, सेकंड बेस और थर्ड इमीटर। कलेक्टर पिन को हम रिले के कॉइल पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे। पॉजिटिव वायर को हम ट्रांजिस्टर की बेस पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे और सेंसर से आई येलो वायर को हम ट्रांजिस्टर की इमीटर पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब हम लेंगे एक 9 वोल्ट की बैटरी, जिसे हम रिले के साथ कनेक्ट करने वाले हैं। बैटरी के माइनस वाले वायर को ट्रांजिस्टर की मीटर पिन के साथ कनेक्ट कर देना है और पॉजिटिव वायर को रिले के कॉइल पिन के साथ कनेक्ट कर देना है। अब हम लेंगे एक 6 वोल्ट का बज़र।
बज़र के रेड वाले वायर को हम बैटरी के पॉजिटिव के साथ कनेक्ट कर देंगे और माइनस वाले वायर को कॉइल पिन, रिले की कॉइल पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब हमारे पास है एक मोबाइल। अब हम मोबाइल को बैटरी के साथ कनेक्ट करने वाले हैं, जिसमें ब्लैक वायर माइनस के साथ कनेक्ट होगा और रेड वाला वायर पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करेंगे। मोबाइल को फिक्स करने के लिए डबल साइडेड टेप का यूज़ कर सकते हैं आप। इसे अच्छी तरह से कार्डबोर्ड पर लगा दें। अब बारी आती है वायर को बैटरी के साथ कनेक्ट करने की। तो रेड वाले वायर को पॉजिटिव के साथ और माइनस वाले वायर ब्लैक को माइनस के साथ कनेक्ट कर दें। मोबाइल से आई हुई लाल और हरी वायर मोबाइल की कीपैड पिन 1 के साथ कनेक्ट है, जैसे हम लाल वाली वायर को रिले के कॉमन पिन के साथ कनेक्ट करेंगे और ग्रीन वायर को रिले के NO पिन के साथ कनेक्ट कर देंगे। अब हम सिस्टम को ऑन कर देखते हैं। जैसे ही सिस्टम पर LPG लीकेज होता है, इस पर कॉल जाने लगती है। बटन प्रेस होती है और कॉल लग जाता है। इसको चार्ज करने के लिए हम एक फीमेल चार्जिंग पिन का यूज़ करने वाले हैं, जिसमें पॉजिटिव वायर को रेड के साथ कनेक्ट करेंगे और नेगेटिव वायर को ब्लैक वायर के साथ कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों अब बारी आती है सिस्टम को चेक करने की। यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारा LPG सेंसर ऑन हो चुका है। अब यूज़ करेंगे हम एक लाइटर। जैसे ही LPG लीकेज होगा, MQ5 सेंसर इसको डिटेक्ट करेगा और एक अलार्म बजने लगेगा। यदि हम घर से बाहर हैं तो हमारे लिए एक कॉल जाएगा, जिससे हम अपने घर को सुरक्षित बचा सकेंगे।